सर पास में टिकट के पैसे नहीं है सर, ट्रेन में बैठे दो ना। बिना टिकट के कोई नहीं बैठेगा। सर उस ट्रेन में बिना टिकट के जितने भी लोग बैठे हैं ना, सबको मैं आपके पास ला दूंगा, मुझे बस एक बार बैठ जाने दो अंदर। ऐसी बात है तो बैठ जा, बिना टिकट के सारे लोग चाहिए मुझे। ठीक है सर। टीटी आ रहा है, जिनके पास भी टिकट नहीं है वॉशरूम में छुप जाओ। टिकट तो मेरे पास भी नहीं है, एक काम करती हूँ मैं भी वॉशरूम में छुप जाती हूँ। भाई टीटी आ रहा है, जिनके पास भी टिकट नहीं है वॉशरूम में जाके छुप जाओ। आओ सर, मैं आपको बताता हूँ बिना टिकट वाले लोग कहाँ छुपे हैं। सबसे अलग सबसे असली